हेलो दोस्तों, ये ट्रैक्टर आया था हमारे पास मॉडिफाई होने के लिए। ये ट्रैक्टर को हमने पूरे तरीके से खोल दिया है, देख सकते हैं आप कैसे खुला हुआ पड़ा है। और इसके बाद हमने इसे कलर वाले भैया के पास पहुंचा दिया है। अब इस पर कलर हो रहा है। देखिए दोस्तों कैसा कलर हुआ है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपका दोस्त भोला यादव। हेलो दोस्तों, जय श्री राम। हालांकि आप सभी खुशी होंगे। ये देखिए हमारे पास एक और ट्रैक्टर आया है मॉडिफाई होने के लिए, जो स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है। इसके सारे पुर्जे हमने निकाल दिए, पैनल वैनल सब खोल दिए और इसको हमने अब कलर वाले भैया के पास पहुंचा दिया है। कैसा कलर हुआ है देखिए आप। अच्छा हुआ हो तो कमेंट करके अवश्य बताएं और हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें। हेलो दोस्तों।